तो दोस्तों लैपटॉप तो बहुत सारे लोग यूज करते हैं, चाहे आप, मैं या आपकी दोस्त जो भी हो। बट फ्रेंड्स यहाँ पे दिक्कत तब आता है जब हम लोग लैपटॉप नए नए खरीद के ले आते हैं और उसके यूज करने के बाद 2 या 4 महीने के बाद क्या होता है, लैपटॉप स्लो होने के दौरान हम लोग लैपटॉप को फॉर्मेट कर देता है और उसकी वजह से क्या होगा, कुछ ड्राइव मिसिंग हो जाता है और उसकी वजह से क्या होगा दोस्तों, आपकी लैपटॉप के अंदर हम लोग को साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और आप सोचते हो कि आप जब दुकान पर जाते हो या मार्केट पर जाते हो तो क्या होता है, आपसे बहुत सारे पैसा ले लेता है और साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। बट फ्रेंड्स आप लोग को मालूम ही नहीं होता है कि आप ये जो साउंड प्रॉब्लम जो काम है वो आप घर बैठे भी कर सकते हो, ना ही तो आपको 1 रुपया देना पड़ेगा, ना ही तो आपको 1 रुपया खर्चा करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही कुछ आप लोगों के सामने बताने वाला हूँ जहाँ पर आप घर बैठे आप लोग की जो लैपटॉप की साउंड प्रॉब्लम है वो आप सॉल्व कर सकते हो। तो उसके लिए क्या क्या करना होगा, A to Z सारे प्रोसेस मैं आप लोगों को मेरे लैपटॉप के अंदर जाके दिखाऊंगा। उससे पहले दोस्तों मेरे आप लोगों से एक ही छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं हूँ जयदेव और आप देखो टेक्निकल जयदेव यूट्यूब चैनल। तो चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपके यहाँ पे एक बात जानना बहुत ही जरूरी है। यहाँ पे लैपटॉप के अंदर जो साउंड प्रॉब्लम होता है मेनली 2 वजह से होता है। एक है कि हार्डवेयर प्रॉब्लम और दूसरी है कि सॉफ्टवेयर यानी कि ड्राइवर प्रॉब्लम। अगर मैं हार्डवेयर प्रॉब्लम की बात करूँ, जैसे कि आपकी जो लैपटॉप के अंदर जो स्पीकर वगैरह जो भी है वो स्पीकर डैमेज हो जाता है यानी कि खराब हो जाता है, या तो आपकी जो स्पीकर की जो तार वगैरह जो भी है वो काट हो जाता है, यानी कि हार्डवेयर की तरफ से जो प्रॉब्लम होता है। और दूसरी जो होता है यानी कि सॉफ्टवेयर यानी कि जो ड्राइवर प्रॉब्लम होता है। और ये जो प्रॉब्लम मेरे ख्याल से 90 से लेकर 95% लोगों को ये प्रॉब्लम ही होता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, लैपटॉप को फॉर्मेट कर देते हैं और लैपटॉप को फॉर्मेट करने के बाद क्या होता है, हम लोग की लैपटॉप के अंदर जो ड्राइवर मिसिंग हो जाता है। ज़्यादातर से क्या होता है, जो साउंड वाला ड्राइवर है या टच पैड वाला जो ड्राइवर है वो ज़्यादातर मिसिंग हो जाता है। 90 से लेकर 98% लोगों को यही प्रॉब्लम होता है कि ड्राइवर मिसिंग हो जाता है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, अगर आपके यहाँ पे हार्डवेयर प्रॉब्लम आता है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, आपकी जो आसपास जो रिपेयरिंग सेंटर है यानी कि जहाँ पर आपकी जो लैपटॉप को रिपेयर कर सकता है ऐसा वाला जो सेंटर है, वहाँ पे जाके आपकी जो स्पीकर वगैरह जो भी है उसको रिपेयर करके आप वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। और दूसरी तरफ की जो प्रॉब्लम है वो है कि सॉफ्टवेयर यानी कि जो ड्राइवर वाला जो प्रॉब्लम है वो मैं आप लोग के यहाँ पे लाइव करके दिखाऊंगा, और मैं आप लोग को दावे के साथ बता सकता हूँ आपके यहाँ पे प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि मैं खुद प्रैक्टिकल करके देख चुका हूँ। मैं जब लैपटॉप को फॉर्मेट करता हूँ तो मेरे यहाँ पे ड्राइवर मिसिंग हो जाता है। तो वो कैसे मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, लेकिन वीडियो को ध्यान से देखना और वीडियो को ध्यान से समझना। तो दोस्तों वो करने के लिए आपके यहाँ पे जो माई कंप्यूटर देख रहे हो आपके यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे राइट क्लिक करोगे देखो कि यहाँ पे जो प्रॉपर्टीज वाला जो ऑप्शन देख रहे हो आपके यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे देखो कि मैं आप लोग यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो जो डिवाइस मैनेजमेंट वाला जो ऑप्शन देख रहे हो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने एक ऐसा न्यू विंडो खुल के आ जाएगा। मैं इसको फुल स्क्रीन करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे जो देख रहे हो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि देख रहे हो कि साउंड एंड वीडियो एंड गेमिंग कंट्रोलर्स, यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, आपके यहाँ पे क्लिक करना होगा। और जैसे कि मैं आप लोग के यहाँ पे बता देता हूँ, मेरे यहाँ पे देख रहे हो तीनों जो ड्राइवर्स है वो सही सलामत से है। तो आपके यहाँ पे क्या होगा, आपके यहाँ पे जो ड्राइवर है कुछ ड्राइवर मिसिंग होगा। जैसे आप यहाँ पे लैपटॉप फॉर्मेट करोगे देखो कि आपके यहाँ पे अगर कोई ड्राइवर मिसिंग है आपके यहाँ पे येलो टिक आ जाएगा। और खास करके अगर यहाँ पे लैपटॉप की जो साउंड प्रॉब्लम है तो मैं आप लोग को 100% बता सकते हो आपके यहाँ पे ड्राइवर मिसिंग हो जाएगा। तो ड्राइवर मिसिंग होने के बाद हम लोग को क्या करना चाहिए, देखो दोस्तों वो करने के लिए आपके यहाँ पे सबसे पहला जो काम करना चाहिए, यहाँ पे जो ड्राइवर मिसिंग होगा आपको उस ड्राइवर को आपके यहाँ पे डाउनलोड करके इंस्टॉल कराना है। अब आपके दिमाग में सोच रहा है कि कैसे हम लोग ड्राइवर को इंस्टॉल करेंगे यानी कि डाउनलोड कर पाएंगे जो कि हम लोग को लैपटॉप पे सपोर्टेड वाला होगा। तो डालने की कोई बात नहीं, ऊपर जो आई बटन देख रहे हो वहाँ पे जाके एक वीडियो में पहले ही बना चुका हूँ, जाके देख लेना। वहाँ पे मैं बता चुका हूँ कि कैसे हम लोग ऑनलाइन से हम लोग की जो लैपटॉप की जो सपोर्टेड वाला ड्राइवर है, यानी कि बहुत सारे ड्राइवर आपने देखा होगा कि डाउनलोड करके इंस्टॉल जब करते हो वहाँ पे सपोर्ट नहीं होता है, लेकिन मैं यहाँ पे बता चुका हूँ कि कैसे आप अपनी जो खुद के लैपटॉप के अंदर जो सपोर्टेड वाला ड्राइवर है वो फ्री में डाउनलोड कर पाओगे और वो भी इंस्टॉल कर पाओगे, यानी कि जेन्युइन तरीके से। यहाँ पे आपको 1 रुपया खर्चा नहीं करना पड़ेगा। ऊपर आई बटन पर जाके देख लेना, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, देखने के बाद आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे जो ड्राइवर मिसिंग होगा मैंने जो बताया था, यहाँ पे जो ड्राइवर मिसिंग होगा आप यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना। कर लेने के बाद क्या होगा, आपकी यहाँ पे जो लैपटॉप है मैं गारंटी देके बता सकता हूँ आपकी यहाँ पे साउंड प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। और भी एक तरीका होता है, जैसे कि अगर आपके यहाँ पे ड्राइवर शो हो रहा है फिर भी आपके यहाँ पे लैपटॉप के अंदर साउंड नहीं आता है तो क्या करना होगा, जैसे कि आपके यहाँ पे जिस ड्राइवर को तीनों ड्राइवर को एक एक करके चेक कर लेना। जैसे कि देख रहे हो कि इंटेल RHD डिस्प्ले ऑडियो, तो आपके यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर देख रहे हो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, मैं यहाँ पे क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पे नेट नहीं है, यहाँ पे वाईफाई प्रॉब्लम हो रहा है। तो क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा और आपके यहाँ पे हो सकता है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और हो सकता है तो आप यहाँ पे डिसेबल करके भी इनेबल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। डिसेबल करके इनेबल करने के लिए सेम ही प्रॉब्लम है, ऑटोमेटिक ड्राइवर
जो है वो अपडेट हो जाएगा। तो ये था पहला तरीका। और दूसरी जो तरीका है वो फाइनल तरीका है, यानी कि वो आपके यहाँ पे 100% काम करेगा ही करेगा। अगर ये प्रॉब्लम करने के बाद आपके यहाँ पे लैपटॉप की साउंड प्रॉब्लम नहीं आता है तो दूसरी तरीका मैं बता देता हूँ। वीडियो को ध्यान से देखना और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना। तो दोस्तों वो करने के लिए आपके यहाँ पे लैपटॉप की जो टास्क बार है, नीचे जो सबसे नीचे जो है जो साउंड वाला जो आइकॉन देख रहे हैं आपके यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करोगे देखो कि आपके यहाँ पे साउंड ऑप्शन आ जाएगा। साउंड ऑप्शन आने के बाद आपके यहाँ पे जो प्लेबैक ऑप्शन पर देख रहे हो आपके यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे कि देख रहे हो ये स्पीकर वाला ऑप्शन आ चुका है। तो ये क्या करना होगा, वीडियो को ध्यान से देखना। देखो दोस्तों आपके यहाँ पे पहले की तरह यहाँ पे राइट क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे देखो कि आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आ चुका है, कॉन्फ़िगर स्पीकर टेस्ट डिसेबल। तो आपके यहाँ पे सीधा ही डिसेबल पर क्लिक कर देना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपके यहाँ पे डिसेबल पर क्लिक कर देना होगा। जैसे यहाँ पे डिसेबल पर क्लिक करोगे देखो कि आपके नीचे यहाँ पे जो साउंड वाला जो आइकॉन है वहाँ पे साउंड यहाँ पे जो क्रॉस चिन्ह आ चुका है, यानी कि क्रॉस साइन आ चुका है। यानी कि दोस्तों आपके यहाँ पे डिसेबल हो चुका है, आपके यहाँ पे सॉफ्टवेयर उड़ चुका है, यानी कि ड्राइवर ऑटोमेटिक हट चुका है। तो आप क्या करना होगा वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। वो करने के लिए उसके बाद क्या करना होगा, आपके यहाँ पे फिर से एक बार क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे देखो कि आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ चुका है। जैसे कि मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि देख रहे हो यहाँ पे डिटेक्टिव प्रॉब्लम ऑटोमेटिक शो कर रहा है और यहाँ पे शो भी हो चुका है। यानी कि दोस्तों क्या होता है, हम लोग जब लैपटॉप को फॉर्मेट करते हैं तो फॉर्मेट होने के बाद क्या होता है, लैपटॉप की ड्राइवर जो मिसिंग हो जाता है तो क्या होता है, वो बहुत सारे जो लैपटॉप यानी कि ज़्यादातर लैपटॉप क्या होता है, मदरबोर्ड वो अच्छी तरीके से पकड़ नहीं पाता, यानी कि ओएस की प्रॉब्लम होता है। यानी कि हम लोग जो सॉफ्टवेयर यानी कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम को डाउनलोड यानी कि इंस्टॉल करते हैं यानी कि बूट करते हैं तो वो क्या होता है, पायरेटेड डिस्क होता है। 98 से लेकर 99% लोग क्या करता है, पायरेटेड डिस्क यूज करता है, जो कि बहुत सारे यूजर्स यूज करते हैं। वो जब इंस्टॉल करते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे जो ड्राइवर मिसिंग हो जाता है। लेकिन मैं जो बताया था वो करने के बाद थोड़ा टाइम होने के बाद जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो फिक्स्ड हो चुका है, आपके यहाँ पे भी फिक्स्ड आ चुका है और यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे आ चुका है। और आपके बार से यहाँ पे कुछ नहीं करना होगा, मैं आपके यहाँ पे शो भी करके दिखा देता हूँ। मेरे यहाँ पे शो भी कर रहा है और जैसे कि देख रहे हो यहाँ पे शो भी कर रहा है, जैसे कि यहाँ पे साउंड ऑटोमेटिक आ रहा है। मेरे यहाँ पे साउंड यहाँ पे कनेक्टेड है इसलिए आपको सुनाई नहीं दे रहा है। तो फाइनली यही दो तरीका है। पहले वाला जो मैंने देखा था वो टिप्स यूज करके देखना, अगर नहीं आता तो दूसरी वाला टिप्स यूज करके देखना। मैं आप लोगों को गारंटी के बता सकता हूँ आपके यहाँ पे 100% काम करेगा ही करेगा। तो फिलहाल मैं इसको बैक कर देता हूँ। तो दोस्तों आई होप कि आपको यहाँ पे मालूम हो जाएगी कि लैपटॉप के अंदर जो साउंड प्रॉब्लम है किस वजह से आता है और उसको कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद है तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और इस वीडियो को कैसा लगा प्लीज़ एक खास प्यारी सी कमेंट करके जरूर बता देना। और अगर आप ऐसे हेल्पफुल एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरे एक ऐसे हेल्पफुल एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।